लेक नाइट्रोन अफ्रीका के तंजानिया में एक झील मौजूद है। इसके ऊपर से गुजरने वाले पक्षियों को एक पत्थर का बना देती है। जी हाँ गाइस, आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा, लेकिन लेक नाइट्रोन में ऐसा होता है। इस झील में आपको बहुत सारे स्टेचू देखने को मिल जाएंगे। जो भी पक्षी इस झील के ऊपर से गुजरे होंगे वो पत्थर के बन गए होंगे। कोई भी इस झील के बारे में ये पता नहीं लगा पाया कि इस झील के ऊपर से गुजरने वाले पक्षी झील में गिरकर पत्थर के क्यों बन जाते हैं। लेकिन कुछ रिसर्चर का यह मानना है कि लेक का रिफ्लेक्शन नेचर ने उन्हें अपनी तरफ खींचा होगा और इन पक्षियों का पानी में गिरने के बाद पानी में सोडा और नमक की मात्रा ज्यादा होने के कारण इन पक्षियों की बॉडी पत्थर में बदल गई होगी। आपको क्या लगता है इस झील के बारे में? कमेंट करके जरूर बताइएगा।